हेलो दोस्तों, मैं फिर से चला आया एक नया वीडियो लेकर। जो भी मेरा चैनल में नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। वीडियो हम शुरू करते। देखो यहाँ पर तो हल्क है। वाओ, इसके पास कौन है? कैप्टन अमेरिका, स्पाइडरमैन, आयरन मैन। उसका ऑपोजिट साइड में कौन है? देखो उसका ऑपोजिट साइड में थैनोस है और एक कैप्टन अमेरिका है, पावर रेंजर है। आज हम ये दोनों टीम के अंदर फाइट लगाएंगे, ठीक है? हाँ ठीक है। ओह, मैं थैनोस को मार दूंगी। थैनोस, तुमको हम मार दूंगी। मेरा नाम है हल्क, मेरे पास बहुत ताकत है। ये देखो कैप्टन अमेरिका, आयरन मैन, स्पाइडरमैन मेरे पास है। तुम्हारे पास क्या है? मेरे पास देखो और एक कैप्टन अमेरिका है, पावर रेंजर है। मैं भी तुमको मारूंगी, तुम्हारी टीम को खत्म कर दूंगी। मेरे पास गन है, हेलीकॉप्टर है। कैप्टन अमेरिका तुम पहले जाओ। ठीक है बॉस, मैं जाती हूँ। मेरे पास तो गन है, मैं गन को हेलीकॉप्टर को उड़ा दूंगी। हा, हेलीकॉप्टर को मैं उड़ा दिया। हल्क, मैं हल्क बोल रहा हूँ। कैप्टन अमेरिका तुम जाओ, तुम जाके सबको मार कर आओ। ठीक है बॉस, मैं जा रही हूँ। स्पाइडरमैन तुम भी हेल्प करो। ठीक है बॉस, मैं दोनों ये सबको मारूंगी। थैनोस को मुझे पड़ेगा। थैनोस को पड़ेगा। देख तुमको मिट्टी के अंदर दे दूंगी। स्पाइडरमैन तुमको मिट्टी के अंदर दे दूंगी। तुम मेरी टीम को मारा। मैं तुम्हारे क्या हालत को देखो दोस्तों, दोनों में बहुत फाइट हो रहा है। वाह, देखो थैनोस भी मार रहा है और हल्क भी मार रहा है। वाह, बहुत बढ़िया। देखो हल्क बहुत गुस्से में आ गया है। थैनोस को देखो मिट्टी के अंदर डाल दिया। थैनोस का मुंह को मिट्टी के अंदर डाल दिया। वाह, मैं बहुत गुस्से में हूँ। थैनोस तू मेरे टीम को मारा, स्पाइडरमैन को मारा, मैं सब तोड़ दूंगी। देखो पावर रेंजर को मारूंगी। देखो तुम्हारे रेड वाला पावर रेंजर को मारूंगी, ये ब्लू वाला को भी मारूंगी। सब यार तुम्हारा ये ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर को मैं तोड़ दूंगी। मैं ऊपर उठाकर पलट दूंगी। तोड़ दूंगी मैं बहुत गुस्से में। ये तुम्हारा हेलीकॉप्टर है, देखो मेरा ताकत देखो। मैं इस हेलीकॉप्टर का क्या हालत करती हूँ। देखो एक बार देखो, ये भी हम तोड़ दूंगी। जाओ यार। कान भी तोड़ दूंगी, सब कुछ तोड़ दूंगी। तुमको देखो क्या हालत करती हूँ। कैप्टन अमेरिका तुमको कुछ हुआ तो नहीं? नहीं बॉस, हमें कुछ नहीं हुआ। ठीक है, तुम यहाँ पर खड़े हो जाओ। स्पाइडरमैन किधर है? स्पाइडरमैन तुम किधर हो? बॉस हम यहाँ पड़े। ठीक है, तुम उठो। तुम्हारी चोट नहीं लगे तो थोड़ा चोट लगे। ठीक है, मैं ट्रीटमेंट कर दूंगी। तुम यहाँ पर खड़े रहो। आयरन मैन तुम वहाँ पर क्या कर रहे हो? मदद करने का क्यों नहीं आए? सॉरी बॉस, गलती हो गई। मैं तो सो गया था, फाइट करने आया था, सो रहे थे। हाँ ठीक है बॉस, मुझे माफ कर दो। हाँ माफ, बहुत गुस्से में। ठीक है बॉस, मुझे माफ कर दो। मैं थैनोस को मिट्टी के अंदर डाल दे दूँ। ठीक है, जाओ थैनोस को जल्दी से मिट्टी के अंदर डाल दो। ठीक है, जाओ थैनोस, तुम मिट्टी के अंदर चले जाओ। जल्दी मिट्टी के अंदर जाओ। और दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो।